तोता एक आम का पेड़ लगाता है। फिर बाघ और तोता बहुत दूर से पानी लाकर उस पेड़ को देते हैं। बाघ ज्यादा पानी डाल देता है उस पौधे पर। कुछ दिनों बाद वह आम का पेड़ बड़ा हो जाता है। फिर बाघ और तोता मिलकर मजे से आम खाते हैं। लेकिन एक दिन जब बाघ और तोता वहां नहीं होते, तभी एक भालू आता है और आम के पेड़ को जड़ से उखाड़ फेंकता है। यह देखकर तोता रोने लगता है। फिर बाघ को जब ये बात पता चलती है, तो वह भालू से लड़ने चला जाता है और वह भालू को उठाकर जमीन पर पटक देता है। लेकिन इस लड़ाई में बाघ बहुत घायल हो जाता है। फिर भी तुम लोग लाइक नहीं कर रहे हो?